ComplexCity was born out of a question for us. YUVA works in the field and we've been seeing a lot of brutality in cities. Evictions are happening, people are being resettled, child rape cases are going up. And you know, organizations like us are working and we're trying to support these struggles, but we always felt something was missing. And I think the real question was, why aren't more people joining in these struggles? You know, is it apathy? Is it because they don't know? Is it because it's outside of their lives? And that question really led us to believe that we are not able to understand each other in cities. There's a lot of diversity, there's a lot of difference. We're not sitting on the same plane, talking to each other in a non-confrontational way, and then finding solutions. Our voice is that the pain of society, the things that are happening, हम कुछ अलग नहीं बता रहे, जो समाज में हो रहा है बस आपको आईना दिखा रहे। अगर जिस किसी बुरे शक्ल वाले को अगर आईने से नफरत है तो उसको हम क्या बोल सकते हैं? बस्तियों में लड़कियों के साथ छेड़छाड़ होता है, फिर वो 7th-8th तक, मोस्टली लड़कियों ने 7th-8th तक ही स्टडी किया है, लेकिन हमारे ग्रुप में जो लोग ज्वाइंट हुए हैं वो अभी आप बात करोगे तो जो 10th के बाद 12th के बाद TY तक किया है। तो मुद्दा यही है कि मतलब ये जो छेड़छाड़ होता है तो लड़कियों को भी लगता है कि ये सारी चीज़ें हो रही है तो हम बाहर क्यों निकले। तो इसीलिए हम लोगों ने ये प्ले बैठाया है कि आपको कॉम्प्रोमाइज़ नहीं करना है, चाहे वो लड़कियों को जन्म देने के मामले में हो, उनको परमिशन देने के मामले में हो, या उनके राइट्स मिलने के अधिकार में हो। हम घर में रहते हैं, हम घर को तो गंदा नहीं करते, तो आप ही सोचिए जहाँ से उनको रोजगार मिल रहा है, जहाँ से उनका घर चल रहा है, जिस पैसे से उनका घर चल रहा है, वो आसपास की जगहों को क्यों गंदा करेंगे? ते खर आणि खेळायला जागा पण असावी मित्रांनो, कारण की खेळायला आम्ही कसं ते एक फ्लायवॉक आहे वरतून ना, वेस्टर्न एक्सप्रेस हायवेचं आहे ना, व्हाट आर दीज प्लेस? दीज आर प्लेस, दीज आर नॉर्मली यू विल फाइंड स्ट्रीट प्लेस ऑन इश्यूज which are of working people, which do not find any place in newspapers, which do not find any place on TV screens. Okay, that's what these issues are about. So we saw the power of the people because they wanted to see what we wanted to say. You know, it's like suddenly somebody's coming to you at your factory gate, somebody's coming into your basti, somebody's coming outside your chawl and they're trying to tell you something. So you're interested, like, kya bacche log hai, young people hai, their women are acting, girls are acting, like, people are attracted first because of that, and then they identify that, of course, they're talking about our lives, you know, they're talking about where all this is coming from. You know, it's very important for young people to understand, do we need street vendors or not in this city, you know, should cities be slum free or not? I think these are the kinds of questions, if young people are not critically questioning this, they're not doing it in college for sure. So if we can start creating those spaces, maybe something will come, maybe a few of them will get together and decide to do something. मुझे आपने एक बात बताई कि आप घर पे टीवी को देखते रहेंगे, तो टीवी में आपको देखा होगा कि काफी सारे आइटम सॉन्ग्स आते हैं, क्या वो आइटम सॉन्ग कभी आपने अपने मम्मी पापा के साथ देखा है? लड़की या सॉन्ग की भी गलती नहीं है, वो पेरेंट अगर खुद इसे समझाए कि इसमें कुछ गलत नहीं है। सीसीटीवी कैमरास बहुत इम्पोर्टेंट है आज के लिए, क्योंकि हम कॉम्प्लेक्स सिटी और सर्वर समावेशी शहर के बारे में बात कर रहे हैं। जॉब्स मिलते हैं लोगों को, अगर कहीं पे भी सीसीटीवी कैमरास लगा दो तो उस पर नजर रखने के लिए भी लोगों की जरूरत पड़ती है। तो इसमें जब हमने ये स्टार्ट किया था कि धारावी में अलग अलग जगह हम लोग प्ले करेंगे, तो प्ले के दौरान ना फिर कई सारी औरतें थी कि जो ना वो सारी बातों को जो हमने प्ले में दिखाते थे उन पे वो मैसेज डायरेक्टली जाता था, और वो लाइक अपने घर में फिर आर्ग्यू करते थे कि हाँ हम ऐसा क्यों करें। सो इसके दौरान ना हम जब फर्स्ट हम लोगों ने प्ले अच्छे से किया, कई सारे जगहों पर किया, लेकिन फिर बहुत सारी ऐसी जगह थी जहाँ पर हमारा विरोध होता था कि नहीं, तुमको यहाँ पर प्ले करने नहीं देंगे, तुम औरतों को भड़काते हो, एंड बहुत सारे उसमें प्रॉब्लम्स क्रिएट होते थे। कई बार हमें बिल्कुल प्ले स्पॉट पर जाना जाते थे और वहाँ पर हमने प्ले करने ही नहीं दिया जाता था, बट हम फिर भी ट्राई करते थे उस जगह पे प्ले करके ही रखते थे हम। देयर इज अ लॉट हैपनिंग व्हिच एक्चुअली डजंट कम इनटू दीस यू नो स्टडीज एंड सर्वेज। एवरीबॉडी टॉक्स अबाउट इनफॉर्मल इकोनॉमी, यस इन धारावी, बट धारावी इज जस्ट वन एग्जांपल। देयर इज सो मच इन द इनफॉर्मल सेक्टर दैट वी आर नॉट नेसेसरली इंक्लूडिंग इट इन आर GDP कैलकुलेशन, नॉट इंक्लूडिंग इट इन अदर मेजर्स दैट वी टॉक अबाउट। सो एंड बिकॉज इट्स नॉट बीइंग इंक्लूडेड, दीस पीपल गेट फर्दर एंड फर्दर मार्जिनलाइज्ड। हम लोग का टॉपिक मतलब प्ले का नाम हमची ओळख काय है, मतलब उनकी पहचान है ना वो कहीं ना कहीं छिप रही है, मतलब किसी के दबाव तले,
या फिर मतलब उनको उनका हक नहीं मिल रहा है जो मिलना चाहिए, इसलिए हमने वो टॉपिक लिया एंड हमने किया। मुद्दे तो बहुत थे मतलब ऐसे दिखाने के लिए, बट आज को किसी एक मुद्दे पे करना था तो हमने ये चुना था। तो बहुत से ऐसे मुद्दे हैं जैसे कि झोपड़पट्टी वगैरह, जो आजकल मतलब इन बहुत ऐसा चला है कि कॉम्प्लेक्स सिटी जो सर्वसमावेशी शहर बनाना है, तो गवर्नमेंट का कैसा है कि अगर आप बहुत बड़े बड़े स्कीम लाओगे, डिजिटल बनाओगे इंडिया को या टेक्निकल चीज़ों से ही वो हो सकता है, बट उन सब चीज़ों में हम भूल जाते कि सोशल जो सोशल है जो मतलब सोशल सोसाइटी में जो प्रॉब्लम्स हो रहे उनको सॉल्व करना ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है एज कम्पेयर टू जो डिजिटल वगैरह जो चालू है उससे। दे हैव नो फियर इन चैलेंजिंग, दे हैव नो फियर इन रेजिंग क्वेश्चंस, एंड दे एक्चुअली आर इमेजिनिंग अ फ्यूचर विच वंस यू क्रॉस योर थर्ड और फोर्थ डेकेड इट्स डिफिकल्ट फॉर यू टू इमेजिन अ डिफरेंट फ्यूचर। सो आई थिंक यंग पीपल are really the ones who are going to change society, and but I think that it's not enough to just say this, you know, there's a lot of rhetoric, even the government says young people will change the society, but it's not going to happen if we homogenize, if we go to cookie cutter, you know, aise rehna hai ya to nahi rehna, that will not work. We need to that disruptive force that young people have, and I say disruption in a positive way, that is going to change, but for that disruptive force to come out, we need to create spaces where they can safely say, I am being abused at home because, you know, maybe I'm a Muslim girl, or I am being abused on the streets because I wear a certain kind of clothing. So for them to actually say this is very important. क्या इंसान है कि हमारे अंदर कोई इंसान वाले भाव नहीं हैं, बस फर्क इतना है ना कि हमारे भाव आप लोगों से थोड़े से अलग हैं।